नमस्कार दोस्तों, आप सभी का साइन पेज में स्वागत है। आज की ये वीडियो होने वाली है मास्टर सिलेंडर की क्लीनिंग के ऊपर। और साथ ही में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि कब आपको जो ये रबर सील जो रहती है, जिसे हम डायफ्राम कहते हैं, इसे चेंज करना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको जो है इसे खोल के दिखा देता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये मेरी जो बाइक है ये काफ़ी पुरानी है और पुराने टाइम में ये कैप में ही आपको ये सब कुछ बना रहता था। आज के टाइम में जो है वो नई जितनी भी बाइक्स आ रही हैं उनमें यहाँ पे एक प्लास्टिक की कैप अलग से दी जाती है डायफ्राम के ऊपर। तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितना ज़्यादा जो है मॉइस्चर जमा हुआ है और ये इसमें जो है वो देख सकते हैं कि कितनी गंदगी भी लगी हुई है। तो यही रीज़न रहता है कि आपको इन्हें प्रॉपर्ली जो क्लीन करना चाहिए। और आप देख सकते हैं कि ये जो इसका डायफ्राम है ये भी कितना ज़्यादा जो गंदा हो चुका है। और ये देखिए, और साथ ही में अगर आप देखेंगे, वैसे तो आपको क्लीन दिख रहा है, ये देखिए इसमें कितनी जो गंदगी है। इसमें जो है जब भी आपके जो ब्रेक फ्लूइड है इसमें वाटर मिक्स हो जाता है या मॉइस्चर जो ये पकड़ लेता है या ये बॉयल होके जो है वो इवेपोरेट हो जाता है, तो ये एक प्लास्टिक जैसा मतलब ये एक आप कह सकते हैं कि रबड़ जैसा फॉर्म ले लेता है। और ऐसे में आपको जो है वो जब भी अपनी ब्रेक फ्लूइड जो है उसे ब्लीड करना है या मास्टर सिलेंडर की जो किट है उसे चेंज करना है, तो उससे पहले आपको हमेशा इसे क्लीन कर लेना चाहिए। अगर तो आपका जो ये रेजरवायर है ये थोड़ा बहुत ही गंदा है, जैसे मान लीजिए कि इसमें थोड़ा बहुत ही साइड्स पे लगा हुआ है गंदगी, तो आप इसे एक कॉटन स्वैप लेके जो है वो इस तरह से क्लीन कर सकते हैं। उससे पहले आप इससे जो ये इसका ब्रेक फ्लूइड है इसे एक सिरिंज की मदद से निकाल लें। उसके बाद इसे अच्छी तरह से जो है वो ऐसे साफ़ कर लें। जितनी भी गंदगी होगी वो इसके ऊपर लग के आप जो है वो क्लीन कर सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए ये आपका जो रेजरवायर है वो बहुत ज़्यादा गंदा है, तो इसे आपको जो है वो जो मैं आपको अभी प्रोसेस दिखाने वाला हूँ उस तरह से साफ़ कर लेना है। मेरे केस में ये थोड़ा सा आप यहाँ पे कैमरे पे दिखाना थोड़ा मुश्किल पड़ रहा है, लेकिन ये काफ़ी गंदा है, तो इसे मैं पूरा ही क्लीन खोल के जो क्लीन करने वाला हूँ। तो पहले मैं इसे जो है वो वापस से लगा देता हूँ, क्योंकि हमें इसे पूरा ही खोल के बाहर निकालना है। हमें जो है वो मास्टर सिलेंडर को पहले बाइक से निकालने के लिए यहाँ पे एक 14 नंबर का बोल्ट दिया होता है, उसे निकालना है जो हमारी फ्लूइड लाइन है उसके साथ जुड़ा रहता है। और साथ ही में यहाँ पे 8 नंबर के 2 बोल्ट दिए होते हैं, ये भी हमें खोल लेने हैं। तो सबसे पहले हमें ये यहाँ पे इसे खोल देना है। और इसे खोलते समय आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इसके नीचे जो है कोई ना कोई आपको इस तरह से कपड़ा रख लेना है, क्योंकि यहाँ से थोड़ा बहुत जो है वो ब्रेक ऑयल जो निकलेगा और अगर वो आपके किसी भी पेंटेड सरफेस पे गिरेगा तो उसे करोड कर देगा, पेंट को जो आपके ख़राब कर देगा। इसलिए इसके नीचे जो है कपड़ा रख लेना है। और साथ ही में आपको ये भी ध्यान रखना है कि यहाँ पे बोल्ट के साथ में 2 वॉशर दी होती हैं, तो उन वॉशर को भी आपको संभाल के रख लेना है। जो आपका ये पॉइंट है इसे भी थोड़ा आप क्लीन कर लें, क्योंकि यहाँ पे भी जो है वो ऑयल रहता है। और इस तरह से आप इसे क्लीन कर लें ताकि जो ऑयल है वो बाहर ना गिरे। देन आपको जो है ये यहाँ पे 8 नंबर के जो बोल्ट है इन्हें लूज़ कर लेना है। और जैसे ही आप इसे खोल लें तो इसके बैक साइड पे आपकी यहाँ पे एक ब्रेक इंडिकेशन के लिए यहाँ पे 2 वायर्स लगी होती हैं ब्रेक स्विच के लिए यहाँ पे, तो इन्हें भी आप यहाँ से निकाल लें। देन आपका जो मास्टर सिलेंडर है वो आपका बाइक से ऐसे बाहर निकल जाएगा।
हमें जो है वो मास्टर सिलेंडर को क्लीन करने से पहले पूरी तरह से डिसअसेंबल करना पड़ता है। तो इसे हम पहले जो है वो डिसअसेंबल करेंगे। तो अभी मैं इसका जो रिजर्वायर है वो आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो पहले मैं इसका जो ये ब्रेक ऑयल है इसे फेंक लेता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि इसे डिसअसेंबल किस तरह से करना है। मैंने जो इसका ऑयल जो वो निकाल दिया है, तो अभी हम इसकी जो डिसअसेंबली शुरू करेंगे। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले इसका जो ये लीवर है ये निकालना है, और यहाँ पर बैक साइड पे पहले लीवर के बोल्ट के नीचे यहाँ पे एक नट होता है जो मेरे केस में गायब है। तो आपको पहले वो खोल लेना है, उसके बाद में वो आपका 8 नंबर का नट होगा, और उसके बाद में आपको यहाँ से इसका जो ये बोल्ट रहता है इसे स्क्रू ड्राइवर की मदद से खोल लेना है। और उसके बाद आपका जो ये लीवर है ये बाहर आ जाएगा, और साथ ही में आपका जो ये एक रबर बूट दिया होता है इसके बीच में एक स्प्रिंग लोडेड रहता है, जो एक छोटी सी इसमें शाफ्ट जैसी रहती है जो आपका पिस्टन रहता है उसे ऑपरेट करता है मास्टर सिलेंडर के। और इसे भी हम साइड में रख देंगे। और इसके बाद में आपका जो यहाँ पे पिस्टन रहता है इसे यहाँ पर होल्ड करके रखा होता है, एक अंदर में सर्कलिप रहती है। तो उसे खोलने के लिए आपको एक स्पेशल टूल की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन आप जो है वो एक, अगर आपके पास यहाँ पे एक छोटी वो सीज़र होगी तो उसकी मदद से आप जो है यहाँ पे इसके सर्कलिप के जो होल्स रहते हैं उनमें डाल करके निकाल सकते हैं। आपको जो एक साइड से इसे थोड़ा सा उठा के और उसके बाद जो वो स्क्रू ड्राइवर की मदद से इस तरह से निकाल लेना है। देन आपको जो वो अपना मास्टर सिलेंडर जो है वो इस तरफ से आपको कोई भी छोटा सा स्क्रू ड्राइवर है वो ऐसे डालना है, और आपका जो मास्टर सिलेंडर है ये देखिए इसका जो पिस्टन है ये इस तरह से बाहर आ जाएगा। तो आपको जो इस तरह से ये डिसअसेंबल जो कर लेना है। और उसके बाद में इसमें एक और चीज़ है जो हमें खोलनी है। यहाँ पे जो ये एक विंडो दी होती है प्लास्टिक सी, यहाँ पे आपको लिखा होता है कि मिनिमम लेवल जो है वो आपका ब्रेक फ्लूइड का जो इतना होना चाहिए। तो इसे भी हमें खोलना है। तो इसे खोलने के लिए आपको एक स्क्रू ड्राइवर लेना है, और यहाँ पे एक छोटी सी क्लिप जैसी दी होगी, आपको उसमें से स्क्रू ड्राइवर को लगा के इस तरह से ऊपर को खींच लेना है। तो उसके बाद आपको सिंपली इसे बाहर की तरफ को पुश करना है। कि इसमें एक गैस्केट लगी रहती है, एक छोटी सी रबड़ लगी रहती है। ये देखिए ये हमारा बाहर आ गया, और इसमें एक यहाँ पे ओ रिंग रहेगी। ये देखिए ये इसकी ओ रिंग रही, तो इसे भी निकाल लेना है आपको। अब आपको जो है इसे साफ़ करना है, और इसे साफ़ करने के लिए आप चाहे तो आप सिंपल पानी से भी साफ़ कर सकते हैं किसी डिटर्जेंट को यूज़ करके, और आप जो है वो पेट्रोल का भी यूज़ कर सकते हैं, आप चाहे तो केरोसिन का भी यूज़ कर सकते हैं। तो जब भी आप इसे किसी भी चीज़ से साफ़ करेंगे तो उसके बाद आप इसे अच्छी तरह से जो है वो ड्राई ज़रूर कर लें, वरना आपका जो ब्रेक ऑयल है वो उस चीज़ के साथ मिक्स होके दोबारा से ये जो आपका रिजर्वायर है इसे गंदा कर देगा। तो मैं जो हूँ वो इसे एक पेट्रोल की मदद से जो वो साफ़ करने वाला हूँ, क्योंकि पेट्रोल जो है वो सबसे बेस्ट रहता है इसे साफ़ करने के लिए। और ये जल्दी पेट्रोल को यूज़ करने के बाद जो है पेट्रोल जो है वो जल्दी ड्राई भी हो जाता है। और एक बात का ध्यान रखें कि जितने भी ये रबड़ के जैसे ये ओ रिंग है, या आपका जो ये मास्टर सिलेंडर का जो ये पिस्टन है, इसमें भी यहाँ पे रबड़ लग जाती है। इनको आप पेट्रोल से साफ़ ना करें, आप चाहें तो इसे पानी से साफ़ कर लें। और जो आपका ये डायफ्राम रहता है इसे भी आप सिंपल पानी से जो है वो, और डिटर्जेंट के साथ रहता है उसके साथ भी आप इसे साफ़ कर सकते हैं।
तो अभी मैं इसे जो है वो साफ़ कर लेता हूँ। आप जो एक ब्रश की मदद से जो है इसे साफ़ कर लें। इस तरह से साफ़ करना इसे अच्छा रहता है। तो अभी मैं इसे अच्छी तरह से क्लीन कर लेता हूँ। आपको आइडिया हो गया होगा कि आपको किस तरह से इसे क्लीन करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने इन सभी कंपोनेंट्स को जो अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। तो और डिसअसेंबली करते समय मैं आपको एक बात बताना भूल गया था कि जो ये अपना स्विच होता है, इसे आपको सिंपली यहाँ पे एक इसका स्क्रू लगा रहता है, उसको खोलने के बाद जो वो आप इसका जो ये स्विच है ये निकाल सकते हैं। तो ये मैं बताना भूल गया था। और साथ ही में आपको जो है इसके बीच में ये एक 2 होल्स दिए होते हैं। ये जो इसमें एक छोटे वाला जो होल रहता है, इसे ही आपको साफ़ करना हो तो आप एक वायर की मदद से इसे इस तरह से जो है वो साफ़ कर सकते हैं, क्योंकि ये आपका बहुत ही इम्पोर्टेंट होल रहता है। इसी के ज़रिए आपकी जो फ्लूइड है वो ब्रेक ऑयल जो है वो बाहर की तरफ को आता है। तो इस तरह से आप इसे साफ़ कर सकते हैं। को एक बात बताना चाहूँगा जो मैंने वीडियो की शुरुआत में की थी कि आपको जो है वो कब अपना डायफ्राम जो है वो चेंज करना चाहिए। मैंने वैसे तो इसे साफ़ कर दिया है, सिर्फ ये दिखाने के लिए कि देखिए इस किस तरह से ये साफ़ हो जाता है। तो आपको अपना डायफ्राम तब चेंज करना है जब ये कहीं से फट जाए, और या आप देख सकते हैं कि ये इसकी जो ये वॉल्स हैं कितनी ज़्यादा ये किस्म से फूल गया है और ये डिफ़ॉर्म भी हो गया है। अपनी जो इसकी ओरिजिनल शेप होती है देखिए इसमें एकदम से कर्व डल गया है। तो ये देखिए ये नया है, इसके कंपैरिजन करके देखिए कितना स्ट्रेट है, और ये देखिए कितना किसमें कर्व डल गया है। और ये देखिए जो इसकी वॉल्स हैं ये फूल गई हैं और इसकी बिल्कुल सही हैं। तो अगर मैं इस पुराने वाले को ही इसमें डाल देता हूँ तो होगा ये कि ब्रेक तो वर्क करेगी, लेकिन जो बाहर से मॉइस्चर है और पानी है वो इसके बीच में जाएगा, और हो सकता है कि साथ ही में जो ब्रेक ऑयल है वो भी बाहर को निकल जाए। तो ऐसे में मेरे को यही जो डायफ्राम है ये नया वाला जो हमें इसमें डालना है। तो हम इसकी असेंबली शुरू करेंगे, और असेंबली शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहूँगा कि हमेशा असेंबली जो भी आपके इस तरह के कंपोनेंट्स होती हैं उसकी असेंबली करने से पहले आपके पास अगर ग्लव्स हैं तो ग्लव्स डाल लें, या अपने जो हाथ हैं वो बिल्कुल साफ़ कर लें, क्योंकि इसमें अगर थोड़ी बहुत भी धूल मिट्टी चली गई तो ये आप देख सकते हैं कि इसका जो छोटा वाला होल है कितना बिल्कुल बारीक सा है। अगर इसमें धूल मिट्टी चली गई तो आपकी जितनी भी आपने इसमें सफाई की है उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और असेंबली जो है वो हम शुरू करेंगे। सबसे पहले जो इसकी ये ऑयल को लेवल जो चेक करने के लिए विंडो जैसी दी होती है, इसकी ये रबर सील है इसे लगा देंगे, और इस तरह से इसके ऊपर हम लगा देंगे। और ये आप देख सकते हैं कि ये नीचे की तरफ को इस तरह ही लगाना है, यहाँ पे मिनिमम लिखा है, और इसी तरह से हमें इसे इसमें लगाना है। और लगाने के बाद इसे अच्छी तरह से अंदर को दबा दें। अच्छी तरह से आप जो लगा के इसे अंदर की तरफ दबा दें। और दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो इसके जो हमें यहाँ पे इसकी ये क्लिप जैसी लगानी है, ये इसके जो ग्रूव्स हैं वो आपको दिखने चाहिए। और उसके बाद आपको ये इस तरह से ऊपर से सिंपली अपने हाथों से ही उंगलियों से जो है इसे इस तरह से ग्रूव में लगा देना है। और एक बार आप चेक कर लें कि ये अच्छी तरह से लग गया है। आप जो इसे बाहर की तरफ पुश करके देख लें कि ये बाहर तो नहीं निकल रहा है। और देन उसके बाद में जैसे मैंने आपको बताया था कि मैं नया डायफ्राम डालने वाला हूँ, तो अभी इसे डालने का ये रीज़न है कि मैं बाकी की जो असेंबली कर रहा हूँ उसकी वजह से इसमें धूल मिट्टी न चली जाए। तो इसे सिंपली आपको इस तरह से रख देना है। अभी हम इसके बाद जो है इसकी पिस्टन की असेंबली जो करेंगे।
तो ये जो हमारा पिस्टन है इसमें हमें ये पहले रिंग लगानी है। तो आपको जो है वो हमेशा जो इसका बड़ा वाला पार्ट है वो बाहर की तरफ रखना है और जो छोटा वाला पार्ट है वो इस तरफ रखना है। और ये आप इस तरह से बता सकते हैं क्योंकि ये यहाँ पे ये देखिए ये लगेगा ही नहीं और छोटे वाला पार्ट जो है वो आसानी से यहाँ पे इस तरह से ये लग जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली इसे इसमें इंसर्ट कर देना है। आप चाहें तो इसके ऊपर थोड़ा सा ब्रेक ऑयल भी लगा सकते हैं, लेकिन ये आसानी से जो है वो अंदर चला जाता है। तो आपको इस तरह से ये अंदर डाल देना है। और उसके बाद में इसका जो ये लॉक रहता है ये आपको लगाना है। आपको थोड़ा सा इसे दबा के रखना है और जो इसका लॉक है उसे बिठाना है। तो इस तरह से आप जो है इसकी सर्किट को लगा लें। अगर आपके पास जो है इसका स्पेशल टूल हो तो ज़्यादा आसानी से आप लगा सकते हैं। और इसके बाद जो आपका ये इसका जो ये रबर बूट रहता है इसे आप लगा सकते हैं। देन इसका जो यहाँ पे इसका ये स्विच रहता है इसे आप यहाँ पे इस तरह से लगा दें और इसका जो ये स्क्रू है इसे टाइट कर दें। देन इसका जो ये लीवर है ये आपको लगा लेना है। और ये जो रबर बूट का यहाँ पे जो रॉड जैसी होती है वो इसके लीवर के बीच में जो डल जानी चाहिए। देन आपका जो ये इसका बोल्ट है ये हमें लगा के टाइट कर लेना है। आपको जो सिंपली अभी जो इसकी जो है वो इंस्टॉलेशन जो कर देनी है। इस तरह से इसे यहाँ पे लगा के देन इसके जो हमने ये वायर के कनेक्शंस थे वो भी आपको लगा लेने हैं। उसके बाद आपको जो है ये हमने इसकी जो लाइन है पाइप जो इसकी लगी रहती है ब्रेक लाइन की उसका जो बोल्ट है वो लगा देना है। और इसका ध्यान रखना है कि एक जो वाशर है वो बैक साइड पे रहती है और एक जो वाशर है वो फ्रंट साइड पे आती है। तो पहले आपको इस तरह से बोल्ट लगा लेना है और उसके बाद जो वाशर है वो यहाँ पे लगा के इस तरह से आपको जो वो टाइट कर देना है। और इसे अच्छी तरह से टाइट कर ले वरना यहाँ से भी आपकी जो ब्रेक फ्लूइड है वो यहाँ से लीक हो सकता है। और इसके बाद जो वो आपका सिर्फ एक ही काम बचता है वो है इसमें आपको वापस से ब्रेक ऑयल जो वो डालना है। तो अभी मेरी जो ब्रेक लाइन है उसमें तो ऑयल है लेकिन यहाँ पे नहीं है, तो इसलिए मुझे इसे ब्लीड करने की ज़रूरत नहीं है, जो कि मैं अभी अपनी नेक्स्ट आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से इसे ब्लीड करना है। अगर आपने रिसेंटली ऑयल चेंज किया है ब्रेक ऑयल तो आपको सिर्फ इसी में डालना है और नीचे आपको ब्लीड करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपने काफ़ी टाइम बाद इसे चेंज किया है और आपकी ब्रेक लाइन में भी फ्लूइड है, ब्रेक ऑयल है और आपने अभी इसे साफ़ किया है तो आपको ब्रेक ब्लीड ही करनी ज़रूरी पड़ेगी, क्योंकि आपकी जो पुराना ऑयल है और उसके ऊपर से आप नया ऑयल डालेंगे तो वो प्रॉब्लम करेगा। और अगर आप .3 डाल रहे हैं, जैसे मैं जो हूँ ये .3 डाल रहा हूँ, तो .3 ही आपको इसमें यूज़ करना है। अगर आप .3 में .4 डाल देंगे तो भी आपको ब्रेकिंग में प्रॉब्लम आएगी।
तो अभी मैं इसको जो फिल कर लेता हूँ। अभी मैं इसमें से एयर नहीं निकालूंगा क्योंकि मेरी जो ये यहाँ तक की ब्रेक लाइन है सिर्फ उसी में फिल होने वाला है ये ब्रेक ऑयल। तो मुझे इसमें थोड़ा सा जो मैं इसे इस तरह से करूँगा तो आप देख सकते हैं कि बबल्स आ रहे हैं। तो मुझे सिर्फ यहीं पे जो इसके बबल्स निकालने हैं, तो मैं वो जो इसकी कैप है वो लगाने के बाद निकाल लूँगा, क्योंकि अगर मैं ऐसे ही निकालूँगा तो सारे के सारा जो ये ब्रेक ऑयल है वो नीचे गिर सकता है। और इसी तरह से आप जो अपनी मास्टर सिलेंडर को जो क्लीन कर सकते हैं ब्रेक लाइन को ब्लीड करने से पहले और मास्टर सिलेंडर की जो किट है उसे चेंज करने से पहले। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और ऐसी ही आगे आने वाली वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।